लस्सी बनाने वाला चाय है, लस्सी है, लिखा हुआ है स्पेशल गुल्लक चाय क्या गलत ऐसे ही ये बढ़िया चीज़ है, दिस इज अ गुड थिंग।
सब वैरायटी का जूता है, दिखा दिए 10 नंबर तो यहाँ से ले सकता है यहाँ पे। अरे हम लोग जूता पहन लिए, फिर बोलेंगे दवा ला रही थी। मेरा नाम देखो, चलो इसके बाद आगे है ये सब अपना अपना पकड़ने लगे, वीडियो बना रहे हैं। हाँ ये सब इसका मेरे को नाम है सही। मेरे मेरा बनेगा वाह।
बहुत भूख लगा है तो खाना भी जरूरी है घूमने के साथ साथ। बदला आने जाने हम लोग गाड़ी से भी जा रहे हैं जगन्नाथ कौन मंदिर यही है जगन्नाथ मंदिर। वहाँ से यहाँ रथ आता है, रथ यात्रा में एक सप्ताह बंद रहता है। हाँ पूरा नहीं मेला रहता है, पूरा पूरा मेला लगा रहता है। चलिए वहाँ छोटा छोटी खाली मिलेगा, ये लोग पढ़ना आता है खाली छोटा छोटी बताना। कोई दूर दूर तक पानी नहीं दिख रहा है हमको। देखिएगा भी नहीं कहाँ एरिया को देख के नहीं पता चल रहा है। आदिवासी लोग क्या है भाई पानी कहाँ आपको दिखा प्यास हमको भी लग गया। पहाड़ी मंदिर है क्या उधर? नहीं पहाड़ी मंदिर नहीं, जगन्नाथ मंदिर। लग रहा है स्कूटर में फटफट चलता है। अब जाइएगा देखिए कैसे पूरा ऊपर चढ़ेगा। बढ़िया सारा ठीक है ना, वैगनार का तो गजब मार है ना। How are you feeling? Feeling the sad, but happy. ओ भाई मुझे मारो। ये शादी होगा शादी। हाँ ये होता है यहाँ। इधर किधर साइड आज सामने तो आज अभी हम लोग जगन्नाथ मंदिर में हैं। मुंडी ऊपर करने का भी पूरा नहीं दिखेगा। मेरे पीछे है विधानसभा, देख सकते हैं इधर। चलिए अरे क्या सीन आ रहा है, गजब गजब का सीन आ रहा है। अभी हम लोग धुरवा डैम घूम रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं इधर खाली पानी पानी है। डैम ऊपर तक आ गया था, नहीं पता था ना, आप लोग को बता दे रहे हैं। भाई का साइड मिरर लटका हुआ देख सकते हैं, दूसरा का भी लटका दे। इधर खाली देखिए छोड़ा छोड़े दिखा दीजिए छोड़ा छोड़े को आ गया देखिए छोड़ा छोड़े देखिए सब छोड़ा छोड़े नीचे। बेसर ख्यालों में घुराइए हो कहाँ लगा है? आगे से घूमेगा, इसे कहाँ घुमा दे बताइए आप। सब छोड़े छोड़े कहीं छोड़िए पूरा है पोज मारा इसे करके। एक और मारे फोटो ये खींचने वाली भाग गई। बेसर ख्यालों में इंद्र भाई तुझे यहाँ कहीं छोड़ा सब लंगटे होके नहाता है। उधर देखे पहले फैमिली, हाँ छोड़ा छोड़ी, इधर सब